अस्सलाम वालेकुम मैम। अस्सलाम वालेकुम क्लास। वालेकुम अस्सलाम मैम। हाउ आर यू ऑल? अल्हम्दुलिल्लाह मैम, आप कैसी हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, आई एम गुड। सो या टुडे वी आर हैविंग अ गेस्ट स्पीकर विद अस। लेट्स वेट फॉर टू मोर मिनट्स सो दैट मैक्सिमम स्टूडेंट्स कैन जॉइन अस, देन आफ्टर 2 मिनट्स वी विल स्टार्ट आवर लेक्चर। ओके
All right, class, am I audible to all of you? Yes, ma'am. Yes, ma'am. Okay, fine. So we have Ms. Alina Islam with us. She's a professor and HOD of Government Degree College. Which was that? It was Khaja? Okay. So she's with us and she will deliver a lecture on academic writing, and you will also be having an assignment from this lecture. So you have to be attentive and listen to her carefully. And yes, over to you, Ms. Alina Islam. Okay, thank you very much. So you guys can listen to me? Yes, ma'am. Yes, ma'am. Okay. Yes, ma'am. Okay, first of all, thank you very much. मैम आप बोल रही हैं, आपका माइक जो है वो म्यूट है या आपने खुद किया है? ओके फाइन, आपका माइक म्यूट है, आप फेड कर लें. हेलो, यस, ओके क्लास, कैन यू? यस मैम. ओके फाइन, इट इज. हेलो, ओके. Yes, okay, my name is Alina Islam, as your teacher has already introduced me, and it is clear from the very first slide that we are going to talk about an academic writing, some basics on academic writing. Okay, so I hope this would be in a very friendly way, and it will definitely not burdenize you. So I just request you to be there, focus on it. It's not something like a boring lecture. It's giving you a very different kind of perspective to understand the basics of writing skills. Okay, so So my name is Alina Islam, and currently I'm working as an assistant professor of English in Government College, in a girls' college in Lahore. And prior to this, I have completed my MA English Literature from University of the Punjab, and I'm also the graduate of this supplanted university. I am having the background knowledge of applied linguistics, means I am MPhil applied linguistics from UMT, and I also have a wonderful experience from the private sector. I started my career just right after my MA from Beacon House School System, Gujarat campus. Definitely I learned a lot, and after that I also have the exposure of Lahore Grammar School, Gujarat campus. So this is something, a brief on my part. So we are going to start our lecture. I have made these slides, but I will move the slide to and fro, on and on, okay, so that I will focus your attention on whatever I am saying. So what is academic writing? So what is academic writing? Who will explain simply in your words? I would love to listen from your part, then we'll move forward, inshallah. What comes in your mind? What comes in your mind when there is a word academic? It's not a simple writing, it's an academic writing. What's there? Ma'am, like agar is there a kind of formal writing? A kind of formal writing. Formal writing. Ma'am, like matlab a type of letter which we are writing to authority or officials. Of an institute. Okay, it's to a one part of academic writing. Always remember, academic writing is not going to have 100% definition. We can define it properly, but at the same time, there are some of the aspects which we can focus on. Number one, academic writing is always a different writing task. It's not just like that you are listening. Ma'am? Hello, Ji. Ma'am, I think it can also include the kind of professional writing that different point of views that you're being doing searches and something like that. Yes, definitely. It's very important part of academic writing. Thank you very much for participation. Now, please listen to me very carefully. Academic writing is always... Ma'am, yes. Please,
mute your mic. Different writing class, okay? It's all class. I have a request, please. If you have any question, you can raise your hands, okay? You have that option in your Zoom. So if you have any question, just raise your hands, then Miss Alina Islam will ask the question from you, okay? Fine? Okay, let's move on because we have some two and three slides that are very important. Then I will back to you and we will discuss some of the points. It will clear your mind, inshallah. Well, academic writing is, sweethearts, is always a very different writing task, okay? And you can also say a long and short writing task. It can be a small project. It can be a long project in long term, but it's always systematic work. It's always a systematic work. It's a step-by-step movement toward the work. It's always a planned work. And you, whatever you have to do on that thing, that's basically based on structural content, okay? It's not colloquial, it's not informal. You cannot just write whatever is coming into your mind and presenting to the other people, and you are saying it's something in authentic writing. No, it's different because it's a structured content. Always keep this thing in your mind. This is something we can explain it in that way, but at the same time, what can be the purpose? How you will define that your work is academic work? For example, you have been given or assigned a report for a purpose of the research that the writer has conducted. आपने नया नया admission लिया है, मैं जरा code switching से भी काम लूँगी, और आपको आपकी resource person ने आपको एक project दे दिया है कि आप इस research piece के ऊपर अपनी report लिखें. Now you have to read that material carefully, and you have to make the points, you have to move on step by step. अपनी मर्जी से नहीं करेंगे, casual नहीं करेंगे, colloquial नहीं करेंगे. There are so many strategies that you have to follow in. Okay, sometimes there are the questions that a writer has given and you have chosen that question and you are going to answer that thing. Sometimes aapko ek question mil jata hai kisi book ke extract mein se aur aapko kaha jata hai ki aap usko likho. Isi tarah se sometimes discussion of a subject of common interest and give the writer's view. Sometimes writer also invite the students and the people to give the feedback. Again, feedback to a writer is not a casual work. You have to plan it, you have to read it, you have to take out important points, then you have to follow the steps. Sometimes it's a synthesis research. आपने उस research का निचोड़ निकालना है. चलिए मैं आपको थोड़ा सा अपनी general language में explain करूँ. Academic writing के लिए आपको अपनी nerves को, अपने mind को focus और concentrate करना पड़ेगा. It's not just you have enjoying something and then you're writing. Whatever come into your mind, you're jotting down. यानी आप वो points लिख रहे हैं, आपने उसके sentences बना लिए, it becomes academic writing. No, it will take your nerves, it will take you from your head, and you have to work on it. ठीक है? So this is the basically a simple representation of academic writing. So next we are moving again. If you are coming to your university, there are if you want to again understand you want to understand this on a simple base, what are the types of academic writings? So you can say sometimes it is on the part of the students, sometimes it is on the parts of higher level. Okay, if you are a student, you are in the university and you have been assigned some piece of work for the academic writing. So what is that? Definitely it's your assignment, it's your project. And what is your project? It depends on three things. What kind of project your teacher has assigned? Report writing, article review, some work review, okay? And what depends on your audience? Here your audience is your teacher. So you have to keep in your mind to get the stimulation. इस काम को बहुत अच्छे तरीके से करने के लिए आपको stimulation, psychological जो आपको motivation चाहिए, वो आपने अपने tutor को सामने रखना है कि वो किस किस तरह का काम आपसे demand करें. And what is the purpose? You want to get the marks. You are learning this technique at the same time. लेकिन जब आप अपने students level से बाहर निकल जाते हैं और आप बड़े level पे चले जाते हैं, तो then you work for a journal, then you work for a conference, then you work for a book. And at this level, you have a peer pressure for academic writing. You're very expert for that thing. You know all the basic strategies. You know how to understand the previous research, take out the gap, and then you have to jot them the points, work, arrange them in the systematic way. You have to understand, take the workshops. So this is not an easy game.
अब मैंने आपको फ़र्क ये बताया है कि जब आप स्टूडेंट्स होते हैं तो फिर आपका लेवल आपके ट्यूटर तक रहता है, और जब आप हायर लेवल पे चले जाते हैं, आप प्रोफेसर बन जाते हैं, या आप किसी बुक के लिए, किसी जर्नल के लिए, किसी ऑनलाइन प्रोजेक्ट पे काम करते हैं, तो आपके ऑडियंस आपके पैर होते हैं, वो आपका काम रिव्यू करते हैं और वहाँ क्रिएटिविटी होती है. यहाँ पे क्या होता है, जब आप स्टूडेंट बेस पे काम करेंगे तो यहाँ पे आपकी लर्निंग भी है और मार्क्स गेटिंग आपके स्टिमुलेशन है. सो ये भी एकेडमिक राइटिंग का एक कुछ पॉइंट है जो आपके सामने आएगा. अब मैं आपको थोड़ा सा आगे लेके जाती हूँ सो डैट यू कुड अंडरस्टैंड कि क्या कहना चाह रही हूँ मैं आपसे. देन वी विल कम बैक टू some of the points. Okay, now it's very clear that academic writing is something where you need stimulations to work on, to move on. You have to plan your work and you have to jot down the different point. Ab iske kuch features aa jaate hain, theek hai, iske kuch steps hain jo aapne follow karne hain. Sabse pehle aap jo bhi project pe kaam kar rahe hain, whatever you are taking, to aapko ye pata hona chahiye ki iska ek clear structure hai. What I'm saying, listen to these points very carefully. It has a clear structure because you know what you are going to represent, you are going to present to your tutor, to your resource person. For example, if you have been given to write a report, you must know that report is something very different from the essay writing. If you have been given some piece of writing an essay, the essay has so many categories. For example, historical essays, descriptive essays, subjective essay, and they are all different in presentation. They are all academic writing. You have to follow their patterns. At the same time, if you have given some task to write a review, review is also going to have a complete different way of writing. Somebody was saying in the very start that sometimes you have to present your research work in a professional platform. Yes, everything have a structure. You have to follow that structure in a clear way. Okay, so you must be clear what medium you have been assigned, what platform you have to represent yourself. You need to have the clear clarity, and then that structure will help you to construct the all the base. It is just like a small house that you have purchased a land and you want to construct a house. Now structure is according to your choice. Okay, then secondly, there is some evidences. These are higher points. As we are moving to the other points, we are hiring we are basically standing on a stair. Evidence. Number second point is evidence. Like there are the four basic reasons for the evidences, whatever the paragraph, whatever thing you people are going to represent. For example, whatever the opinion and arguments you are giving in an academic piece of writing, it should be supported by some four more points. If you are representing some facts, you have to tell from where you have these facts taken. For example, there should be a topic sentences and there should be a theme. मिसाल के तौर पर मैं आपको थोड़ा सा सिंपलीफाई करके ये बात बताती हूँ कि जब आपने एक पैराग्राफ किसी भी प्रोजेक्ट के लिए लिया है तो आपने उसको इस तरह से कंस्ट्रक्ट करना है कि जो आपकी थीम है वो आपके टॉपिक सेंटेंस को जो आप इंट्रो में दे रहे हैं वो उसको उसके साथ बाइंड होना चाहिए, उसकी कोहेरेंस होनी चाहिए, उसकी कोहेयन होनी चाहिए. लूजली पैक्ड आइडियाज़ नहीं होने चाहिए. इन चीज़ों के लिए आपको एक सेंटेंस बनाना पड़ेगा, उसके बाद उसकी एग्जाम्पल देनी पड़ेगी, उसको रीजन फाइट करना पड़ेगा, उसके बाद उसको फर्दर एलैबोरेट करना पड़ेगा. उसके लिए अगर आपके पास लिटरेचर रिव्यू होगा या स्टैटिस्टिक्स होंगे या साइटेशन होगी तो वो आपके काम को एविडेंशियल पॉइंट पे और ज़्यादा स्ट्रॉन्ग करेगी. सो अब आप यहाँ से भी क्लियर हो जाएंगे. अभी आपको ये बात इसलिए समझ नहीं आ रही क्योंकि आपने प्रैक्टिकली इसको अभी अपने हाथ से नहीं गुजारा है, बट पास का लिसनिंग इज़ वेरी इंपॉर्टेंट. यू नो राइटिंग नीड्स सम थॉट प्रोवोकिंग आइडियाज, दैट्स बेसिकली लिसनिंग. सो इफ यू हैव एवर समथिंग इन योर माइंड दैट व्हाट इज द एविडेंस, यू कम टू नो दैट देयर आर द फोर रीजंस. Previous literature review, the way of the writing is basically you are presenting the fact on any of the ideas, you are presenting the reasons, examples, statistics and citation. अब चलें जरा हम पीछे चलते हैं ताकि ये सिर्फ बुकिश बातें ना हो जाए. मैं आपके सामने एक उर्दू का पैराग्राफ लेकर आई हूँ अपनी बहुत फेवरेट किताब में से, ठीक है.
आपके सामने ये स्लाइड होगी, आप देखें कि ये एक छोटा सा पैराग्राफ है. आई एम टॉकिंग इन उर्दू बिकॉज दिस इज़ द राइट नाउ आई हैव एन उर्दू पैराग्राफ ताकि मैं आपको कंसेप्ट क्लियर कर सकूं. आप देखें कि ये मैंने बुक से लिया है राज़े हयात. ये एक स्पिरिचुअल और फिलासफिकल बुक है. रिसेंटली एक मौलाना साहब हैं, नॉन बायस मौलाना साहब, आई एम नॉट गिविंग एनी रिलीजियस मटेरियल हेयर, ही हैज़ प्रेजेंटेड हिज बुक राज़े हयात. तो यहाँ पे उन्होंने ह्यूमन साइकोलॉजी को साइंटिफिक फैक्ट्स के साथ इकट्ठा किया. सबसे पहले मैं आपको ये पैराग्राफ थोड़ा सा पढ़ के सुनाती हूँ. इसकी हेडिंग है टूटने के बाद. टूटने के बाद देखें, अब आप देखें आपके सामने एक अमीबा जो है उसकी क्लासिफिकेशन हो रही है. एक अमीबा है, उसकी आगे से फर्दन स्प्लिट फॉर्म आपको दिखाई जा रही है पिक्चर में, फिर वो स्प्लिट होने के करीब है, उसके बाद उसके टू सेल्स बन गए हैं. ये प्योरली एक साइंटिफिक वर्क है. मिसाल के तौर पर फैक्ट्स हैं आपके सामने, फैक्ट्स हैं आपके सामने बिल्कुल, ठीक है. इसके आपने रीजंस देनी है, क्या बताना चाह रहे हैं. अगर रीजंस दे रहे हैं तो डैट शुड बी वेरी क्लियर. आप देखिए उन्होंने क्या बयान किया अपने पहले पैराग्राफ में, उसको जल्दी से मैं पढ़ती हूँ. आप लकड़ी को तोड़ें तो वो टूट के दो टुकड़े हो जाएगी. इसका टूटना हमेशा के लिए टूटना बन जाएगा. लकड़ी अपने वजूद को दोबारा पहले की तरह नहीं बना सकती, मगर जिंदा चीज़ों का मामला इसके बिल्कुल बरक्स है. जिंदा चीज़ टूटने के बाद भी जिंदा रहती है. एक जिंदा अमीबा जब टूटता है तो वो दो जिंदा अमीबा बन जाता है. यहाँ पे जो भी बात मैंने आइडिया यहाँ पे आपके सामने राइटर ने इसको एक्सप्लेन करने की कोशिश किया, वो एक अपनी फिलॉसफी बयान कर रहा है साइंटिफिक फैक्ट्स के साथ. अब ऐसा नहीं हो सकता कि अमीबा जो है वो चार हिस्सों में एट ए टाइम बन जाए और दोनों डेड हो जाए. एक ऑर्गेनिज्म है तो ये एक फैक्ट है, ये एक साइंटिफिक बेस उठाई गई है. अब इसको रीजन फाइट किया गया है कि लकड़ी को तो आप तोड़ेंगे तो लकड़ी आपके किसी काम के लिए, उसमें कभी जिंदगी पैदा नहीं होगी. लेकिन जब अमीबा जो है उसकी क्लासिफिकेशन होना शुरू हो जाती है तो उसके दो हिस्से बन जाते हैं. अब इसको साइंस में कहीं पे भी आप गलत साबित नहीं कर सकते, लेकिन दिस इज द कमाल ऑफ द राइटर कि उसने ये उर्दू का एक्सट्रैक्ट पकड़ के आपको एग्जाम्पल दी है. वो कहना क्या चाह रहा है कि हमारी दुनिया में इस तरह के वाकयात खुदा की अजीम निशानी है. वो बताते हैं कि एक जिंदा इंसान के लिए खुदा ने इस दुनिया में कितना बड़ा इम्कान छुपा रखा है. यानी इफ यू आर डेस्परेट इन योर लाइफ यू कैन टेक द एग्जाम्पल फ्रॉम द साइंटिफिक ऑर्गेनिज्म दैट दे स्प्लिट एंड बिकम टू ऑर्गेनिज्म बट नॉन लिविंग थिंग कैन नॉट बिकम इट. अब ये मेरी टेक्स्ट ऐसी थी कि आई गेव द फैक्ट फ्रॉम द साइंस, आई गेव द रीजंस, आई गेव एग्जाम्पल, बट हेयर देर इज़ नो स्टैटिस्टिक्स एंड नो साइटेशन येट. बट मेरी स्ट्रॉन्ग इतनी मेरा जो पॉइंट ऑफ व्यू इतना स्ट्रॉन्ग हो गया है कि इफ आई एम ए ह्यूमन बींग, आई एम ए लिविंग ऑर्गेनिज्म, मुझे कोई प्रॉब्लम आती है, मैं अपनी जिंदगी में डेस्परेट हो जाती हूँ, तो आई एम जस्ट लाइक ए लिविंग ऑर्गेनिज्म. मैं दो बन जाऊँगी आगे से एंड आई विल स्प्लिट इन अ डिफरेंट वे और फिर उसकी क्रिएटिविटी डिवेलप हो जाएगी. सो इट इज़ ए यूनिक आइडिया. वेन एवर देर आर द एविडेंसेज दे गिव यू समथिंग वेरी थॉट प्रोवोकिंग आइडिया. ये अपनी तरफ से उन्होंने नहीं कह दिया बल्कि उन्होंने एविडेंस लिए, रीजंस लिए, एग्जांपल्स ली और उसके बाद उन्होंने आपको एक क्रिएटिविटी जो है वो आपको बता दी. तो आई होप कि आपकी एग्जांपल काम करेगी और ये हमारे पास एविडेंस की एग्जांपल जो है वो आ गई है. ओके, इसी तरह से आपने इंटेलेक्चुअल माइंड को इस्तेमाल करना है जब आप एकेडेमिक राइटिंग को करेंगे. इसके बाद आता है क्रिटिकल होना. आप देखें कि अगर मैं आपसे ये कहूं कि पर्सनली आई एम वेरी डेस्परेट राइट नाउ, मेरा मूड बहुत ज़्यादा ख़राब हो गया है और अब मैं अपनी लो स्टीम को बहुत ज़्यादा फील कर रही हूं, तो ये मेरा कैजुअल वे ऑफ टॉकिंग है आपके साथ. मैं कैजुअली बात कर रही हूं, लेकिन जब तक मेरा नॉलेज इन्हेंस नहीं होगा, मेरे पास एविडेंसेस नहीं होंगे, मैं उसको लिविंग ऑर्गेनिज्म के साथ कैच नहीं कर सकती हूँ. मीन आई नीड क्रिएटिविटी इन एकेडेमिक राइटिंग टू प्रेजेंट माय आइडिया इन ए यूनिक, इन मोस्ट यूनिक वे. मुझे एक यूनिक चाहिए, यही मेरा स्टाइल बनेगा एकेडेमिक राइटिंग के अंदर. सो ये तो था एक लिटरेचर की एग्जाम्पल. बिकॉज आई नीड टू बी मोर क्रिटिकल, एकेडेमिक राइटिंग बिकम्स मोर ऑथेंटिक व्हेन यू आर मोर क्रिटिकल इन योर राइटिंग. हाउ यू कैन बी अ क्रिटिकल इन योर राइटिंग, इट्स नॉट जस्ट अ डेप्थ स्टडी. अब ये पैराग्राफ छोटा सा मैंने आपके सामने पढ़ा है, ये इन डेप्थ स्टडी को रिप्रेजेंट नहीं कर रहा है. क्यों? क्योंकि इसके अंदर मेरी अभी भी इनफॉर्मल टचेस हैं. आई हैव नॉट एडेड द प्रीवियस लिटरेचर अबाउट द डेस्पिरेशन स्टेट ऑफ ह्यूमन बीइंग, अबाउट द साइकोलॉजिकल स्टेट ऑफ ह्यूमन बीइंग, और उसको मैं समराइज नहीं कर सकी हूँ. सो स्टिल इट लैक्स लॉट ऑफ पॉइंट. यानी इसमें क्रिटिकल एलिमेंट्स के लिए आपको इन डेप्थ एनालिसिस करना पड़ेगा इसको और अच्छे प्लेटफॉर्म पे अपने पेयर प्रेशर को इसके साथ अटैच करने के लिए. इन डेप्थ एनालिसिस जो है उसमें आपकी एवेल्युएशन होती है और आप एनालाइज किए जाते हैं, आप अपने काम से जज किए जाते हैं. कब होते हैं आप अपने काम से जज? जब आप अपने
पीछे वाले काम को भी बीच में लिंक कर लेते हैं. मैंने आपको ये बात बता दी कि ह्यूमन बीइंग जो हैं वो जस्ट लाइक एमेबा हैं कि वो स्प्लिट होके दो बन जाते हैं, तो वो तो क्रिएटिव हो गया और मैं कह रही हूँ कि आप भी क्रिएटिव हो जाएंगे. तो अभी इसको मैंने इंटेलेक्चुअल थॉट को क्रिटिसिज्म के एक बेयर पैनल से गुजारना है. अब मुझे इसका बेस देनी पड़ेगी, मुझे बताना पड़ेगा कि एक फलाने राइटर ने जिनका काम एकेडेमिक्स प्लेटफॉर्म पे एक्सेप्ट हो गया हुआ है, ये उन्होंने भी कहा है, ये उनसे पहले ने कहा, उनके बाद में कहा, मुझे यहाँ पे गैप नज़र आ रहा था इसलिए मैंने ये बात की है. अब इस बात को साबित करने के लिए मुझे ये स्टेप्स लेने पड़ेंगे, जो इंशाल्लाह जब आप आगे जाएंगे मॉड्यूल्स पढ़ेंगे तो आपको वो क्लियर हो जाएंगे. अब आप देखें, यू हैव अ क्लियर स्ट्रक्चर, यू हैव टू बी प्रोवाइड एविडेंसेस एंड एट द सेम टाइम यू नीड टू बी वेरी क्रिटिकल ऑलवेज बिकॉज यू हैव द प्रीवियस लिटरेचर, यू मस्ट नो द गैप बिटवीन द प्रीवियस लिटरेचर वॉट एवर यू आर रिप्रेजेंटिंग. अच्छा, अब आपका यहाँ थॉट प्रोसीजर कम्प्लीट हो गया, रॉ मटेरियल लिया आपने, आपने उसके एविडेंसेस, पिछला लिटरेचर आपने सारा इकट्ठा किया, गैप तलाश किया और अब आपने प्रिसाइज होने. अब आप प्रिसाइज कैसे होंगे, ये सारा लिंग्विस्टिक्स का काम है. यानी अगेन इट्स नॉट योर पर्सनल चॉइस, यू आर गिविंग द वर्ड्स, यू हैव टू बी प्रिसाइज नाउ. दिस इज ऑल द गेम, दिस इज द वेरी इंपॉर्टेंट पार्ट ऑफ एकेडेमिक राइटिंग वेयर स्टेप बाय स्टेप यू हैव टू मूव. यू नो वेयर इज योर टॉपिक सेंटेंस, वेयर इज योर थीम सेंटेंस, वेयर इज कोहेरेंस, वेयर इज कोहेरियन. वो जुमले आपने कैसे जोड़ दिए, पहले पैराग्राफ में ही सारा कुछ तो नहीं डाल दिया, दूसरे पैराग्राफ को आपने किस तरह से पिछले पैराग्राफ की थॉट के साथ आगे से फॉरवर्ड किया है. ये सारी की सारी हर एक पॉइंट्स पे राइटर्स ने बहुत काम किया है जो एकेडेमिक प्लेटफॉर्म पे आपको मिलेंगे. तो हम तो इसको चंक्स में पढ़ेंगे इंशाल्लाह, जब आप एक ओवरव्यू ले लेंगे तो इंशाल्लाह आप जब अपना बाकी मटेरियल पढ़ेंगे फिर चीजें आपके साथ क्लियर हो जाएंगी. आप प्रिसाइज कैसे होते हैं, जब आप इनडेप्थ एनालिसिस कर लेते हैं किसी भी चीज़ का, आपके पास इंफॉर्मेशन आ जाती है, आप उसको एनालाइज करना चाहते हैं, तो आपने इसको प्रेजेंट भी तो करना है. आप कैसे प्रेजेंट करेंगे, एंड वन थिंग इज ऑल्सो वेरी क्लियर कि इंग्लिश हमारी फर्स्ट लैंग्वेज नहीं है, it's our second language and at the same the second language acquisition is already a very critical subject throughout the world. It's a very critical subject throughout the world. It always have a lot of यानी इसमें बहुत डेप्थ है कि इस पे काम हो सकता है. ठीक है, अब आप देखिए आपकी प्रिसीजन कैसे आएगी. आपकी प्रिसीजन इस तरह से आएगी कि आप इसमें सब्जेक्टिव नहीं होंगे, आप इसमें अपने पॉइंट्स बगैर सोचे समझे नहीं डालेंगे. आप कि एकेडेमिक राइटिंग इज ऑलवेज गोइंग टू हैव अ स्पेसिफिक वोकैबुलरी, यू आर नॉट यूजिंग योर पर्सनल वर्ड्स, योर पर्सनल वोकैबुलरी. ओके, सो यू नीड टू अंडरस्टैंड वेयर एकेडेमिक वर्ड्स आर फाइन एंड वेयर माय पर्सनल वर्ड्स आर देयर. एट द सेम टाइम देयर शुड बी अ टीचर स्टूडेंट्स और क्रिएटर और जर्नलिस्ट अंडरस्टैंडिंग. जिसको भी आप अपना क्रिएटिव राइटिंग करें उसकी अंडरस्टैंडिंग डेवलप करें, उसका लेवल क्या है जिसके सामने आपने अपना प्रिसाइज वर्क जो है वो रखना है. मिसाल के तौर पर, इन माई व्यू, no academic writing never accept your views because you are at the initial level. At the same time you are pouring your own thought, own personal experience, own examples. It means your work is not precise, you are still not understanding the basic ingredients of academic writing. So you must be precise because you are not subjective, you are not interfering your own whatever your own ideas here. Then your work should be balanced. How your work should be balanced? When you have developed your thought, then you need to use where the hedges and boosters are. For example, when you are giving and you are saying, I suggest it, it can be happen like that. तो फिर आपको अपने वर्ड पे गौर करना पड़ेगा. यहाँ पे भी आप जो है वो पर्सनल हो गए हैं तो आपको इस तरह के डिफरेंट वर्ड इस्तेमाल करने पड़ेंगे कि क्लियरली द रिसर्च द वर्क आई एम प्रेजेंटिंग फ्रॉम द प्रीवियस वर्क जज इवैल्यूएटेड बाय द हाई ऑफिशियल्स आई वांट टू से दैट दिस इज लाइक दिस. Then there are the boosters. Yes, clearly, definitely, from the previous, from this gap, from like this. Yani peeche pada hua kaam jab aapki research ke saath ek acha angle nikal raha hai, to phir aap kya hai usko apni balance rakh rahe hai. Aap personalized nahi ho rahe, aap subjectified nahi ho rahe hai. Aap apni research ko jis tarah se leke chal rahe hai, alhamdulillah niche aake wo wapas aa gayi hai aapki academic writing mein. Dusri baat hai ki aapne isko formal rakhna hai, isme koi informality nahi hogi. Aur academic writers jo hai unhone बहुत क्लियरली जो है वो एकेडेमिक राइटिंग वोकैबुलरी को और नॉन एकेडेमिक राइटिंग वोकैबुलरी को एक दूसरे से अलहदा कर दिया है. एकेडेमिक राइटिंग हमेशा पैसिव में होती है. मिसाल के तौर पर, इट वॉज ऑब्जर्व, नो आई हैव ऑब्जर्व, नो इट्स नॉट राइट.
मैं नहीं आऊंगी यहाँ पे, इट वॉज ऑब्जर्व, इट वॉज वो कहाँ से ऑब्जर्व हुआ था, प्रीवियस लिटरेचर से हमें ये जो गैप है वो हमारे सामने आ गया, इट वॉज ऑब्जर्व, इट वॉज लाइक दैट. वो जब आप बहुत ज़्यादा पेपर्स पढ़ेंगे तो आप इनफॉर्मल कभी नहीं रहेंगे, आप डेफिनेटली फॉर्मल हो जाएंगे. तो ये कुछ चीज़ें हमारे सामने थी, अगर आप इनको अलग-अलग गूगल पे और अलग-अलग से आप इसको चेक करेंगे यूट्यूब पे जाके, तो आपको बहुत अच्छी स्ट्रक्चर वीडियोस मिलेंगी. ये बहुत कॉम्प्रिहेंसिव पॉइंट्स हैं, बहुत ज़्यादा एकेडमिक राइटिंग पॉइंट्स आपके सामने होते हैं. अगर आप इस स्लाइड्स को सिर्फ 4-5 दिन मुख्तलिफ तरीके से फोकस करेंगे, यू विल डेफिनेटली मास्टर इट. मेक अ चेकलिस्ट एंड हैव अ टिक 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 दैट योर वर्क इज क्लियरली इन स्ट्रक्चर. ओके, सेकेंडली यू हैव एविडेंसेस, सेकेंड देन थर्ड वन यू आर क्रिटिकल इन योर वर्क, देन देर इज अ प्रिसीजन इन योर वर्क, यू आर बैलेंस एंड यू आर फॉर्मल. ठीक है, तो आई कैन रेफर सम ऑफ द वीडियोज टू योर टीचर इफ यू लाइक, यू कैन टेक दैट वीडियोज फ्रॉम हर टू. ओके, so let's move forward. These were the basic ingredients for the academic writing. Okay, now after doing this thing, I have quickly switched on some of the writing procedure, because one paragraph is there, you have to write something from this paragraph. तो इसको हम बहुत इसको हम छोटा कर लेते हैं. मैं आपको बहुत सिंपल तरीके से बताती हूँ. जब भी आपको कोई प्रोजेक्ट मिलता है तो आप कभी भी गलती मत कीजिएगा. हम इनिशियल लेवल की एकेडमिक राइटिंग पढ़ रहे हैं, एडवांस लेवल की नहीं पढ़ रहे, यानी जब बेबी स्टेप्स लिए जाते हैं. इंशाल्लाह व्हेन यू कम टू द यूनिवर्सिटी, यूनिवर्सिटी हैज़ इट्स ओन एनवायरनमेंट, इट विल क्रिएट वार्मनेस इन योर माइंड, क्योंकि ये ऐसा ही हमारा जो ग्रेड है वो बढ़ता चला जाता है. आप देखें कि व्हेन यू हैव बीन असाइंड एनी ऑफ द टास्क, रीड द प्रीवियस मटीरियल, find out the material, take out the topic, make the synonyms, find out again and again on the Google, you will get different kind of the link, check the dates, check the year latest and the previous and the mid. This is up to you. Warm up your mind. Literally, अपने जहन को गर्म करने के लिए आपको क्या करना चाहिए कि आपको जैसे हम एक चाय को गर्म करते हैं और वो वार्म अप हो जाती है और वो आपको टेस्ट अप करती है, इसी तरह से हमारा माइंड जो होता है उसको इंस्ट्रक्शंस चाहिए होती हैं किसी भी काम को करने के लिए. तो आप उसको वार्म अप करें प्रीवियस लिटरेचर के साथ. आपको समझ नहीं आ रही, डोंट वरी, कभी भी शुरू में कभी भी माइंड किसी भी नई चीज़ के लिए अपने दरवाजे इतनी आसानी के साथ नहीं खोलता. और ये भी साइकोलॉजिकल ब्रेन, साइकोलॉजिकल थेरीज हैं, इस पे भी लिंग्विस्टिक्स पे काम हुआ हुआ. इंशाल्लाह जब आप आगे जाएंगे तो आप इसको देखेंगे. ब्रेन को टाइम लगता है, जैसे कंप्यूटर को ऑन करने में टाइम लगता है, वो वार्म अप आपको चाहता है. जब वंस इट्स वार्म अप, आपको समझ भी नहीं आएगी और आप अपना पेन लेकर बैठेंगे और आप अपने पॉइंट्स जॉट डाउन करना शुरू करेंगे, वो आपको वो पॉइंट्स देगा और आपको याद आएगा कि मैंने ये मैंने एड देखा, ये मैंने बिलबोर्ड देखा, ये मैंने यहाँ पे ट्रैवलिंग की थी, एक दफ़ा ये मैंने फेसबुक पे देखा, वंस आई हैव सीन दैट वीडियो, वंस माय टीचर वाज टॉकिंग अबाउट माय पेरेंट्स वर हैविंग दिस थिंग, माय पेयर्स वर डिस्कसिंग लाइक दिस थिंग, एवरीथिंग कम इनटू योर माइंड बिकॉज नाउ योर माइंड इज रेडी. बट हाउ योर माइंड विल रेडी, यू नीड टू रीड material, think about it, you have to decide, rethink, reread, redecide. और बस इसको कहते हैं हमारी academic writing procedure में हम इसको brainstorming करते हैं. दिमाग को एक तूफान, इसके लफ्जी लवर्स में देखे, दिमाग को दें एक तूफान, उसको तूफान बर्पा हो जाएगा, फिर हाथ में एक पेंसिल लें. आपने अगर एक चीज़ के लिए 5 आर्टिकल पढ़े हैं, 2 आर्टिकल पढ़े हैं, 5 वीडियोज देखी हैं, आपका माइंड इतने खुफिया खाने रखता है कि वो उसको कहीं ना कहीं ऑब्जर्व करेगा और वो डेफिनेटली आपको हेल्प आउट करेगा. लेकिन इसके लिए आपको सुकून से बैठना है. आप ये नहीं कि आप चिंगम भी खा रहे हैं और आप कोई कॉफी भी ले रहे हैं, आप फ्रेंड से बात भी कर रहे हैं. गिव योर माइंड अ प्रॉपर टाइम सो दैट इट कुड फाइंड आउट योर वर्ड्स. सेकंड स्टेप जब है, जब आपका माइंड तैयार हो गया, तो आपने इसकी ब्रेनस्टॉर्मिंग करनी है. ब्रेनस्टॉर्मिंग में आपने डिफरेंट किस्म के आइडियाज उनको बाहर निकालना है, आपने रिसर्च करनी है, उसको वैल्यूएट करना है, रिसोर्सेज की आउटलाइन बनानी है. स्टेप नंबर 2 में मजीद पढ़ें. वो जो पॉइंट्स निकाले हैं वो रॉ हैं, और शर्मिंदा ना हो, फर्ज करें कि आप किसी टॉपिक पे बात करें, बात कुछ और याद आ गई, वो भी उसको लिख लें. बड़ा सा दायरा लगाएं, उसके नीचे साइड्स पे एरो लगाएं और अपने आप को बहुत आसानी का टाइम दें, बिकॉज इट्स योर मी टाइम. सो फाइंड आउट ऑल द रफ स्टफ फ्रॉम योर माइंड, रॉ मटीरियल, ड्रॉ एवरीथिंग यू लाइक इट. आप जिस भी बेसिक इंग्लिश राइटिंग राइटर से पूछेंगे जो इस वक्त इंटरनेशनली भी काम कर रहे हैं, तो वो आपको ब्रेनस्टॉर्म की हमेशा अहमियत के बारे में बताएंगे. तो डू रिसर्च,
evaluate your resources and outline, rough si outline bana le jo aapne banaye hain, aapne apna brainstorming kiya hai uski outline banaye, aap uske topic ke jo synonyms hai uske sath usko match up karte jaye, dekhen ye iske sath aa raha hai. Abhi sirf aap mein aapka level hai, aapne kisi se jaake discuss nahi kiya, aapke andar ek self analyzing procedure jo hai wo start ho jayega, kyunki human mind jo hai jab usko koi task diya jata hai to respond zarur karta hai kisi na kisi tarah se. In sab pe areas pe human brain ऊपर, सेकंड लैंग्वेज एक्विजिशन के ऊपर, ब्रेनस्टॉर्मिंग के ऊपर, वार्म अप के ऊपर बहुत काम हुआ हुआ है. आपको भी इन थ्योरीज में जाने की जरूरत नहीं है, लेकिन ये आपको बहुत हेल्प आउट करेंगे. अब ये जो सेकंड स्टेप आपका आया, आपने जो जॉर्डन किए थे उसके आउटलाइन आपने निकाल लिया, व्हाट यू हैव टू डू, यू हैव टू मेक अ प्लान, यू हैव टू राइट अ स्मॉल समरी, यू हैव टू राइट एवरीथिंग दैट्स कम इनटू योर माइंड, यू हैव टू अरेंज सम पैराग्राफ, यू हैव टू डू सम ड्राफ्टिंग एंड राइटिंग. लाइक आपको रफ पैराग्राफिंग में ये सारा कुछ करना है, आपने एक छोटी सी समरी उसके अंदर लिखनी है जो भी आपके जहन में आता है. ठीक है, अब ये आपका पहला रफ किस्म का ड्राफ्ट तैयार हो गया है. मैं बहुत जल्दी बात कर रही हूँ, हर स्टेप को बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, और जब आपका स्टेप फोर आएगा तो आप इसको रिवाइज करें, इसको मेक करें, बेटर करें अंडरस्टैंड के लिहाज से. और फाइनल स्टेप जो है वो आपकी एडिटिंग एंड प्रूफ रीडिंग है. आप देखें इसको आप जनरल लेवल पे लें, जब हम किसी की बात सुनते हैं उसके बाद घर आके हम बात सोचते हैं तो हमें उसके साथ बहुत सी बातें याद आती हैं. उसके बाद जो हम एनालाइज करते हैं कि किसी ने हमें बात इस टॉपिक पे कैसे की थी, तो हम उसको सॉर्ट आउट करते हैं और खुद ही हमारा ज़मीर हमारे साथ बात करता है और हम छोटी सी अपनी ओपिनियन बना लेते हैं. और जब हम अपनी ओपिनियन बनाते हैं तो हम उसके एक्शन में आना चाहते हैं और हमारे अंदर बहुत सी फोर्सेस काम करती हैं जो हमारे इस ओपिनियन को एक एक्शन के अंदर डिवेलप करने में हेल्प करती हैं. और बिलाखर हम देखते हैं कि हमने किस से बात करनी है, बड़े से बात करनी है, फ्रेंड से बात करनी है, किस से बात करनी है, उसके बाद हम उसको एडिट करते हैं, सोचते हैं, फिर हम बात करते हैं. सो ये एक नेचुरल प्रोसीजर होता है और इसी को राइटर्स ने पकड़ा हुआ है. इनको स्टेप वन में मैंने डिटेल्स में बता दिया है, चार पांच स्लाइड्स में. अगर आप उनको दोबारा गौर से पढ़ेंगे, हर स्टेप को चेकलिस्ट बनाएं, उसको टिक टिक करें, यू विल गेट ऑल द स्टेजेस. फॉर एग्जाम्पल, प्री राइटिंग स्टेजेस, अंडरस्टैंडिंग आर्टिकल्स, वार्म अप, वट एवर पॉइंट्स, वट एवर, इस तरह से ये सारी स्टेप वन स्टेप टू आपके सामने आ जाएंगी. ठीक है, ये देखिए ड्राफ्टिंग के ऊपर भी बात हो रही है, रिवाइज करें अपने काम को, प्रूफ रीडिंग इसकी किस तरह से आपने करनी है. और उसके बाद जब आप पैराग्राफ राइट करने शुरू होंगे, पहला पैराग्राफ जो है वो कैसा होगा, दूसरा कैसा होगा, तीसरा कैसा होगा, इंट्रो कैसे देना है, मिडल कैसे देना है, एंडिंग कैसे करनी है, तो वो आप याद रखिएगा. इट्स नॉट एन ईजी टास्क, it's completely not an easy task to arrange your raw thoughts and your summary based work into a linguistics procedure, because every paragraph is basically a scientific well developed paragraph. Your intro is very different. In intro you are just introducing the aspects. In the first paragraph, पहला पैराग्राफ जो है हर पैराग्राफ एक thought develop करेगा. एक पैराग्राफ में आपने दो thoughts कभी भी नहीं रखनी है. ठीक है, और आपने एक पैराग्राफ के अंदर हमेशा एक ऐसा सेंटेंस होता है जो आपकी आपका टॉपिक सेंटेंस होता है. फॉर एग्जांपल, मैं दोबारा उर्दू के पैराग्राफ पे आती हूँ. देखिए, मैंने आपके सामने एक पैराग्राफ पढ़ा था कि आप लकड़ी को तोड़ें तो वो टूट के दो टुकड़े हो जाएगी टूटने के बाद. बेसिकली ये एक इंटेलेक्चुअल पैराग्राफ था. अब ना तो हम लकड़ी को डिस्कस कर रहे हैं, ना हम उसके टूटने को डिस्कस करेंगे. पहला इस पैराग्राफ का पहला जुमला हमारे किसी काम का नहीं है, हमें कंफ्यूज कर गया. अब आप दूसरे जुमले पे आए, इसका टूटना हमेशा के लिए टूटना बन जाएगा. लकड़ी अपने वजूद को दोबारा पहले की तरह एक तरह नहीं बना सकती, वो टूट जाएगी तो वो नहीं बना सकती. अगेन आपको कंफ्यूज कर गया, ये भी आपका टॉपिक सेंटेंस नहीं है. दोबारा आ गया है, मगर जिंदा चीजों का मामला इसके बिल्कुल बरक्स है. जिंदा चीज टूटने के बाद भी जिंदा रहती है. एक जिंदा अमीबा जब टूटता है तो वो दो जिंदा अमीबा में बन जाता है. ये जो आपका लास्ट सेंटेंस था, ये आपका टॉपिक सेंटेंस था. इट्स डिफाइनिंग, इट्स एन इंटेलेक्चुअल साइंटिफिक बेस्ड प्रेजेंटेशन, इट्स गिविंग यू द फिलॉसफी ऑफ द लाइफ. तो हमें ना लकड़ी से कोई इंटरेस्ट थी, ना उसके टूटने से कोई इंटरेस्ट थी, लेकिन हमें लास्ट इस पैराग्राफ ने ये बात समझा दी है कि बेसिकली इट्स हमें ये फिलॉसफी ऑफ लाइफ जो है वो सिखाई जा रही है. इसी तरह से हर पैराग्राफ जो है वो दूसरे पैराग्राफ के बाद उस सोच को और डेवेलप करेगा. हर पैराग्राफ का एक अपना टॉपिक सेंटेंस है, उसकी अपनी थीम है,
फिर उसमें एग्जाम्पल्स आ जाती हैं, फिर उसमें वही क्रिटिकल क्रिटिकल बेस्ड प्रिसीजन ये सारी कुछ आ जाती हैं, ये आपको सोचनी पड़ेंगी कि आपने किस तरह से इस चीज़ को करना है. ओके, यहाँ पे मैंने एक पैराग्राफ दिया है जो स्पैनिश में है, आप इसको अच्छी तरह से पढ़े स्पैनिश लैंग्वेज की तरह. इसमें आपको आपके टीचर कुछ क्वेश्चंस देंगी, मैं उनको बना के दे दूंगी और आपने जो सुना है उसके मुताबिक वो आप आंसर कर सकते हैं. अब आप मुझे बताएं यहाँ तक आपको क्या समझ आई है. आर यू लिसनिंग मी? यस मैम. आपको क्या yes, समझ, थोड़ा सा मुझे बताएं कि आपको मेरी कोई बात समझ आई है, डेट वुड बी एनफ. कोई एक भी आई है ना तो हम उसको पकड़ के थोड़ा इसको लैबोरेट कर लेंगे. लाइक मैम मतलब कोई भी टॉपिक है उस पे रिसर्च बेस्ड वर्क है कि आर्टिकल हमें मिलेगा तो हमने उसको एक्सप्लेन करना है इन दी टर्म्स के हमने उसके ऊपर जो पहले रिसर्च हुई है उसको भी हम लोगों ने माइंड में लाना है और उसको जो है डिस्क्राइब करना है. वेरी गुड, ये आपका एक पहला स्टेप हो गया. ठीक है, इसके अलावा कोई और अपनी थॉट शेयर करना चाहेगा? वेरी गुड, थैंक यू वेरी मच. अच्छी बात है, देखिए क्रिएटिव राइटिंग होती वही है जिसमें आप गलत बात पहले करते हैं, ये याद रखिएगा. ब्रेनस्टॉर्मिंग को मैंने क्या कहा है, वो गलत चीज ही पहले निकालेंगे तो सही निकलेगी ना. जी बताएं. यस शेयर प्लीज. Anybody want to share something very special? That's most welcome. मैम उसके अलावा मतलब आपने बताया कि जब भी हम किसी चीज के बारे में लिखने बैठते हैं तो हम लोगों ने पहले उसका ब्रेनस्टॉर्म बनाना होता है. उसमें ये है कि हम जो मतलब कोई अगर टर्म है जैसे कि मैं अगर बोलूँ कि इंडस्ट्रियल इफेक्ट्स जो उनसे हैं मतलब उसके साइड इफेक्ट्स हमारे एनवायरमेंट में क्या है तो मेरे ब्रेन में फौरन आएगा कि एयर पोल्यूशन है और वाटर पोल्यूशन इससे होता है. मतलब वो मैं रफली लिख लूंगी. उसके बाद ना मतलब पहले मैंने वो एक ब्रेनस्टॉर्म बनाया था टर्म्स में, उसके बाद मैं उसको यानी कि रफ एक पैराग्राफ फॉर्म में लिख लूंगी. फिर उसके अंदर से जो मुझे उसका मेन पॉइंट और इम्पोर्टेंट चीज लगती है उसको प्रिसाइज करके एक अच्छे वर्ड्स में और ना मतलब उसकी समरी बना दूंगी. आपका क्या नाम है? मुझे व्हाट्स योर नेम? मैम रिमिशा. Rimsha, okay, Rimsha. Here you have definitely described whatever you have understood. But again, I would like to explain. It's academic writing is a step-by-step procedure. Okay, you have to read the previous literature first. Then you have to do the brainstorming after that. Yes, you can do the brainstorming in the first, but your brain is empty. अब मैं आपको एक बहुत अच्छी इसकी एग्जांपल देती हूँ कि जो ब्रेन होता है ना हमारा, इसकी एक मेमोरी स्पैन होता है. ये बहुत देर तक हर चीज़ को याद नहीं रखता, कुछ चीज़ों को ये याद रखता है. जब आप इस लेवल पे स्टडी के लिए आते हैं ना तो आपने जो 100 वर्ड्स पढ़े हैं ना, इट डिपेंड्स ऑन योर आई क्यू लेवल. फर्स्ट करें कि एवरेज आई क्यू लेवल है वो 100 वर्ड्स पढ़ेगा ना, किसी उसको तो नहीं पता मैंने आगे जाके इस प्रोजेक्ट पे काम करना है, मुझे प्रोजेक्ट मिल जाएगा, या अगर वो कॉन्शियस इस चीज़ को कर रहा है तो 100 में से उसको राउंड अबाउट एक एवरेज को एक नॉर्मल स्पेन में 30 डेज के अंदर उसको 40 ही वर्ड्स याद रहेंगे. तो ब्रेन को अच्छा स्ट्रॉन्ग देने के लिए, उसको वर्ल करने के लिए, उसकी ग्राइंडिंग मशीन चलाने के लिए आपको उसके अंदर बड़ी अच्छी स्पाइसेस डालनी पड़ेंगी. आप उसका जो भी शेक बना रहे हैं ना उसको आपने ज़्यादा अपने फ्लेवर के मुताबिक करना है. जैसी आपकी माइंड कैपेसिटी है उसके मुताबिक ही आप गूगल पे जाएंगे, उसके मुताबिक ही आप उस चीज़ों को सर्च आउट करेंगे. गूगल पे हर इंसान जाता है, प्रीवियस लिटरेचर हर इंसान पढ़ता है, लेकिन सिंथेसाइज करने की एबिलिटी हर इंसान के अंदर नहीं होती है. पहले अच्छी लिसनिंग अच्छी रीडिंग करें. अच्छी लिसनिंग अच्छी स्पीकिंग देती है और अच्छी रीडिंग जो है वो अच्छा ब्रेनस्टॉर्मिंग करने के लिए आपको क्या देती है, आपको एक अच्छा जो है वो देती है आपको माइंड. ठीक है, ये जो आपकी स्लाइड्स होंगी ना इसमें से आप ये वाली जो स्लाइड है उस पर फोकस करें बार बार. स्लाइड नंबर वेट Where is that slide? That's 8, I guess. Eight. Okay.
find out all these points. You will get one complete video on all these points, but please find out all these points clearly and make a checklist. और ये सारी चीजें आप उसके साथ करते चले जाएं. और एक और बात है, अपनी पसंद का कोई भी रिपोर्ट राइटिंग ले, अपनी पसंद की, उसको इसी तरीके से निकाल लें. इसका क्लियर स्ट्रक्चर क्या है, इसमें एविडेंसेस हैं, ये क्रिटिकल है, ये प्रिसाइज है, ये बैलेंस है, ये फॉर्मल है. अच्छा, क्योंकि हमारे पास ज़्यादा टाइम नहीं होता, हम बहुत डेप्थ में नहीं जा सकते. आप एक बात याद रखिएगा, इसमें आपकी अपनी पर्सनल लाइकिंग, अपना अपनी सब्जेक्टिविटी, अपनी सोच के बहुत कम होगी. अब आप इसके ऊपर कोई भी छोटी सी भी किताब पढ़ेंगे ना, तो ये आपको आपको रास्ते खोलेगी आपकी तरफ. और जब आप एक पहला प्रोजेक्ट करेंगे, वो मिस्टेक से भरा हुआ होगा, लेकिन अगर आपने उसको सीरियस तरीके से किया है, तो वो मिस्टेक्स आपके फ्यूचर में बहुत काम आएंगी. ठीक है, अब इनके अलावा कोई और बात पूछना चाह रहे हैं तो आप मुझे बताएं. मैम जी, जो इसमें पॉइंट है ना क्रिटिकल, तो मैम मुझे उसमें मतलब किस तरह, जिस तरह हम लोगों ने क्लियर स्ट्रक्चर भी हम लोगों ने देख लिया, उसके बाद हम लोगों ने उसके एविडेंसेस भी देख लिए. अब क्रिटिकल ये होगा कि जो मैंने, अगर फर्ज करें कोई मैंने राइटिंग की है, तो मैं उसको खुद क्रिटिकली इवेल्युएट करूंगी कि इसमें मुझे क्या गलत लग रहा है. आप तो नहीं कर सकेंगे ना, आप नहीं कर सकेंगे, क्योंकि अभी आपकी रीडिंग जो है वो बहुत कम है. आप पीयर में करवाएंगे इसको, आप किसी के अपने टीचर के साथ डिस्कस कर लें इसको क्रिटिकली. चले, अगर आप आपने अपनी असाइनमेंट सबमिट करानी है, आपने इसको क्रिटिकली चेक करना है. क्रिटिकली चेक करने के लिए मैंने आपको पहले भी बताया था कि आपने देखना है कि इसका जो इस फर्स्ट करेंगे, सन 2021 में आपने अपना प्रोजेक्ट जमा कराना है, इसी टॉपिक से मिलता जुलता अपनी पसंद का 2021 का कोई एक आर्टिकल निकालें जो अच्छा पब्लिश हुआ है. वो गूगल स्कॉलर में आपकी यूनिवर्सिटी में से निकल आएगा. उसमें जो राइटर ने स्टडीज दी हैं, जो बेसिक लिटरेचर रिव्यू में आती है, छोटी छोटी दो तीन स्टडीज देखें, उसके जो कॉन्क्लूजन इंट्रोडक्शन है, क्या वो आपकी स्टडीज के साथ थोड़े मैच कर रहे हैं? क्या जो उन बेहतरीन लोगों ने जो पब्लिश हो गए हैं वो सोचा, वो आपने उस तरह का सोचा है? उसके पास आस हैं? अगर नहीं है तो उन स्टडीज को पढ़ के उसके पास करके और हो जाए. आपको मेरी बात समझ आ रही है? हम इसी तरह से देख देख के, एनालाइज कर करके, और इसी तरह से हम सीखते हैं. तो क्रिटिकली तो अगर आप अपने खुद बनेंगे, अगर आप अपने साथ बहुत सिंसेयर हैं, आप बहुत आगे जाना चाहते हैं. बेसिकली हमारे स्टूडेंट्स ना इतने सिंसेयर नहीं होते, हम भी इतने सिंसेयर नहीं होते थे. यू कैन लर्न बाय योर ओन सेल्फ बाय जस्ट फाइंडिंग आउट द चेकलिस्ट. आप क्रिटिकली काम पीछे वाले लोगों का चेक करें. और इतने बड़े बड़े आर्टिकल्स तो आपसे नहीं पढ़े जाते, आप उनका इंट्रोडक्शन पढ़ें, आप उनका कॉन्क्लूजन पढ़ें, और ऊपर वाला जो लिटरेचर होता है उसकी कुछ स्टडीज निकालें, उनकी फाइंडिंग्स पढ़ें, और उसके साथ उसको मैचअप करें. फिर आपको फौरन अंदाजा हो जाएगा. और याद रखिएगा, पहला काम होता है दिल इस बात की गवाही देते हैं, क्योंकि आप स्टेप बाई स्टेप मूव कर रहे हैं, तो आपको पता है कि आप किस लेवल पे अभी खड़े हैं. आप फॉर्मल हैं, इनफॉर्मल हैं, आप बेटर हैं, तो इंशाल्लाह. ये इतने मज़े का काम है, ये बिल्कुल बोरिंग काम नहीं है. और हमेशा अपनी हर चीज़ से बहुत एसोसिएशन रखते हैं. जो आपका पहला ड्राफ्ट था वो आपके लिए बहुत कीमती है, वो आपका यूनिक माइंड था जिसने वो आपका पहला ड्राफ्ट निकाला है. वो मैं अलीना इस्लाम हूँ, मैंने जो अपनी पहली सेमेस्टर में एमफिल में गलतियाँ की थी, वो मैं आप ज़िंदगी में नहीं करती, लेकिन वो इतनी इंपॉर्टेंट है मेरे लिए कि मैंने उनसे ही तो लर्न किया है. मेक मिस्टेक्स, वो कहते हैं ना दाग अच्छे होते हैं. योर मिस्टेक्स इन एकेडमिक राइटिंग आर वेरी इंपॉर्टेंट. यू विल लर्न फ्रॉम योर मिस्टेक्स, नॉट फ्रॉम योर अचीवमेंट. याद रखिएगा, पहली दफ़ा आपको अचीवमेंट एकेडमिक राइटिंग में एबनॉर्मल है कि आपको मिलेगी, आप ये सोच नहीं सकते. अगर मिल गई तो फिर आपने प्लेजरिज्म का काम किया, फिर आपने क्रिएटिव राइटिंग के स्टेप्स पूरे नहीं किए, क्योंकि हर स्टेज कन्फ्यूजिंग है. ये कन्फ्यूजन आपको आगे जाके एतमाद देगी. क्लियर हुआ? Yes, ma'am. बिल्कुल परेशान नहीं होना, बिल्कुल परेशान नहीं होना. फर्स्ट करें कि आप हर स्टेज पे कंफ्यूज हैं, आप लर्न कर रहे हैं, आप हर स्टेज पे क्लियर हो गए ना पहली दफा. इट दिस इज अलार्मिंग साइन. नो कंफ्यूजन, नो प्रॉब्लम, नो ऑब्स्ट्रक्शन, नो. इट नेवर हैपेंस व्हेन यू आर ले पर्सन. बहुत अच्छा क्वेश्चन था ये, क्रिटिकल क्वेश्चन. इसके अलावा किसी के जिम में कोई सवाल है तो प्लीज. Well, we have a very little time. जी जी को पूछना चाहिए. जी मैम, मैंने मतलब जिस तरह हम लोग अब एकेडमिक राइटिंग कर रहे हैं, तो आप मतलब कोई, आप हमें कोई टॉपिक दे सकती हैं एग्जांपल के तौर पर कि आप हमें अभी एक टॉपिक बताएं, मतलब किस तरह के टॉपिक हो सकते हैं एकेडमिक राइटिंग में? अच्छा, ये देखिए, एकेडमिक राइटिंग एक बहुत वसी टर्म है. ठीक है जी. इसमें मेरी पर्सनल जो है वो देखिए, एक मैंने अपनी डायरी लिखी,
वो मैंने अपने लिए लिख के रख ली. मैं आपको कुछ चीज़ें ऐसी बताती हूँ जो आपके आपके लेवल की हैं, वो मैंने लिख के रख ली. लेकिन कुछ चीज़ें व्लॉग्स और ब्लॉग्स की शक्ल में पब्लिश हो जाती हैं आपके आपके इंटरनेट पे. आपके ख्याल में उन्होंने आपके लिए ही शी वाले सेंटेंसेस पकड़ के उसको छाप देना है? आपने कभी उठा के देखा है किसी ने अपना छोटा छोटा काम पब्लिश किया होता है छोटे छोटे ब्लॉग्स में? कभी उनकी राइटिंग देखी है आपने? अच्छा, अभी आप एकेडमिक राइटिंग की डेफिनेशन निकाल के गूगल पे देखे, किसी ने तो इसको ऑर्गेनाइज करके उसमें डाला है ना? नहीं. इट्स एवरी टाइम आपने जो चीज़ लिखी है उसको जाके आपको वर्ड सिंपल लग रहे हैं, उन वर्ड्स को सिनोनिम करके आप डालें उस पर गूगल पे और उसके करीब तरीन अच्छे स्ट्रक्चर वर्ड रखें. हो सकता है कि सिंटैक्टिकली वो वर्ड्स वहाँ पे गलत लग जाए, गलत लग जाए, कोई बात नहीं है. आप देखें आपको सेंस आ रही है, इतनी इंग्लिश तो आपने स्पीकिंग भी की हुई, आपको सेंस आ रही है. और फिर जो टीचर आपके पास अवेलेबल है, जो ट्यूटर आपके पास अवेलेबल है, और कुछ फ्रेंड्स की इंग्लिश बहुत अच्छी होती है उनके साथ करें. नहीं होता वो व्लॉग्स और ब्लॉग्स उठा के दें उसमें, वो स्पीकिंग में और राइटिंग में उसको कैसे करें. वेन यू आर सिंसेयर विद योर सेल्फ यू विल फाइंड अ लॉट ऑफ एवेन्यूज एंड देर आर सो मेनी हॉराइजन्स फॉर यू. अब टॉपिक क्या बात करिए, फर्स्ट करें मैं आपको बताती हूँ कि आप किस तरह के टॉपिक्स पे शुरू कर सकती हैं. आप लिखिए वन डे इन UMT, ठीक है? ये बेसिकली एक क्रिएटिव राइटिंग का टॉपिक है, इसको आप अपनी एकेडमिक में बनाएं. आप इसमें एडजेक्टिव ऐड करें, आप इसमें अपना एक्सपीरियंस ऐड करें, आप अपना कॉफ़ी टाइम विद अ फ्रेंड ऐड करें, ठीक है? उसमें आप अपनी स्टडी और ऐड करें. इस क्रिएटिव राइटिंग के अंदर आप देखिए कि आपने अपनी लैंग्वेज को कैसे रखा है, आपने आज क्या लर्न किया है, इसमें क्या फैक्ट्स ऐड करें, क्वेश्चंस डालें. आज मैंने क्रिएटिव राइटिंग जो है उसके अंदर ये 5 या 6 पॉइंट्स जो हैं वो मैंने लर्न किए हैं, ये किस तरह से हो जाएंगे, इसको क्रिटिकली कैसे करना है, ये मेरे पीछे वाले राइटर से पढ़ा तो ये चीज़ इस तरह से हो गई. बाकी इंशाल्लाह आपकी टीचर जो हैं वो माशाल्लाह बड़ी ब्रिलियंट हैं, वो आपको कुछ ना कुछ तो होमवर्क देंगी. छोटे छोटे पॉइंट्स से शुरू करें, अपनी ट्रैवलिंग ब्लॉग से शुरू करें, अपनी पर्सनल लाइकिंग डिसलाइकिंग से शुरू करें, उसके बाद आप देखें कोई एडवर्टीजमेंट्स उस पर काम करें, फिर आप आए क्रिटिसिज्म पे प्रिसाइज और बैलेंस पे. जैसे मैं बताती हूँ कि इंग्लिश जो है, मैं आपने 100% आपसे इंग्लिश में बात नहीं की, हमारी सेकंड लैंग्वेज एक्विजिशन है, इस पे देखें छोटे छोटे क्वेश्चन से कमरे भर जाते हैं. यूके में जो थीसिस लिखा हुआ है, एक 6 साल के बच्चे के ऊपर PhD हो रही है उसके लैंग्वेज पे, एकेडमिक पे हो रही है ना. एक छोटा बच्चा जो है वो 4 साल से लेकर 6 साल में अपनी लैंग्वेज को कैसे वेरीफाई करता है, उसका थीसिस क्लियर करना बहुत मुश्किल होता है. क्यों? एक छोटा बच्चा तो सिर्फ अपनी मम्मी से छोटी छोटी बातें कर रहा है, लेकिन उसकी फ्रीक्वेंसी कैसे डेवलप हो रही है, वो पूरा साइंटिफिक बेस है, प्रीवियस लिटरेचर है उसके साथ. तो अभी परेशान ना हो, अभी छोटे छोटे टॉपिक्स लें, इंशाल्लाह आपकी टीचर देंगी तो आप उसमें वेल ऑर्गेनाइज हो जाएंगे. ओके, पहले ये जो 6 पॉइंट्स है ना, इनको पहले समझें. Okay? Okay, ma'am. So there is no guys in this classroom. Mute guys. Chale, thank you very much. Mujhe bahut acha laga. I hope ki ek little si effort thi. सिर्फ एक इंट्रोडक्शन था ग्राउंड लेवल के ऊपर जिसपे हमने थोड़ी सी बात की थी, बट दीज क्लियर स्ट्रक्चर, एविडेंस, क्रिटिकल पॉइंट्स, प्रिसिजन, बैलेंस अप्रोच एंड फॉर्मेलिटी, ये आपके बहुत काम आएगी, आप इसको फाइंड आउट करें. ओके, चलिए फाइनल अगर कोई क्वेश्चन है तो बताएं, अदरवाइज थैंक यू वेरी मच. आई एम वेरी थैंकफुल टू योर टीचर दैट शी ट्रस्टेड ऑन मी, कॉल्ड मी एंड लेट मी टू इंटरेक्ट ऑल ऑफ यू. ओके, अल्लाह हाफिज. Allah Hafiz, man. Allah Hafiz. Okay. Allah Hafiz, man. Okay. Allah Hafiz, man. All right. All right. Okay. Thank you so much, Ms. Alima Islam. Thank you so much for such an enlightening and informative lecture. Literally, I really enjoyed it. I think that my students, I believe it that my students must have learned a lot of things, and they have learned new things from your lecture. And thank you once again. And I really appreciate for taking time out of your busy schedule and for accepting my invitation. Yes, class, I hope that you people have learned a lot of new things from this lecture. And also, you are motivated to write something from your own or do some researches. Am I right, class? Yes, ma'am. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Yes, ma'am. From the boys. All the boys, yes, are speaking, I think. Yes, ma'am.
Okay. How was this session class? That was good, ma'am. First course, ma'am. Okay. That's ma'am, good. It was good and informative. Okay, very good. Okay, class, yes, you are also having an assignment from this lecture. I will share the assignment topic or the assignment question with your CR or the GR, and they will share that in the group. Okay, so wait for the assignment topic. And yes, of course, I will be uploading the recording of the lecture as well as the PPT slides provided by Ma'am Angeena Islam, and I will upload that on LMS. Just go to the LMS and check out these things, okay, because it's part of your syllabus, as you all upload. You know that. Okay, so yes, if you have any question, you can ask. Otherwise, I will dismiss the meeting. Ma'am, assignment ki jo hai wo kitne din ke liye matlab date hogi, due date? But definitely, I will give you ample of time for your assignment. Okay, ma'am. Okay. Yes. Any other question? No, ma'am. No, okay, ma'am. Fine. So I am ending the meeting now. No, I'm not ending. Actually, I am just taking your attendance. Pay attention, class. Okay, ma'am. Just don't leave the meeting right now. As all of you know that this attendance carries 2 marks and of course, जो प्रेजेंट है उसको ये मार्क्स मिलेंगे और जो दोस्त आर नॉट प्रेजेंट एंड दोस्त आर एब्सेंट डेफिनेटली उनके ये मार्क्स जो है वो डिडक्ट हो जाएंगे. ओके, नाउ आई वांट यू टू अटेंड टू द रोल कॉल. लेट मी शेयर द स्क्रीन विद यू फर्स्ट. What are the last digits of okay, all right, class, audible to all of you? Yes, ma'am. Okay. Okay, have you read the complete summary of chapter? Just wait a minute. Ma'am? Yes. मैम आप मेरी अटेंडेंस लगा देंगे? एक्चुअली मेरे मोबाइल की बैटरी जो है ना वो बहुत थोड़ी है. यस आई एम मार्किंग योर अटेंडेंस, जस्ट वेट फॉर अ सेकंड. ओके, यस आई हैव शेयर्ड माय स्क्रीन, इज इट विजिबल? यस मैम. फाइन. अलीना जम प्रेजेंट मैम. अलीना जम बेटा आप क्लास में क्या कर रहे हो? यू नो दैट यू हैव सो मेनी एक्सेसिव एब्सेंसेस, सो हाउ कैन यू सिट इन माय क्लास विदाउट परमिशन? एप्लीकेशन दी है वो अप्रूव होने के लिए, मिस ने कहा है, सोमिया ने कि आप मंडे को वापस ले लें आप अपनी एप्लीकेशन, फिर आप अपनी टीचर को सबमिट करवा दीजिएगा. ठीक है. ओके, मैं वेट कर रही हूँ, आपने मुझे जरूर लाकर सबमिट कराना है और इसके बाद आपने एक भी जो है वो छुट्टी नहीं करनी है. Okay. लेकिन मैं लास्ट क्लास में भी वो एब्सेंट नहीं था, मैं प्रेजेंट था लास्ट क्लास में, तो मैं प्रेजेंट था. बस वो आदत पड़ गई ना अली नजम को एब्सेंट करने की. सॉरी मैम. ओके फाइन. आमना सरवर प्रेजेंट. मैम नहीं प्रेजेंट. जस्ट वेट अ मिनट, मैं इसके बाद एंड में आई विल टेक यू क्वेश्चंस. ओके मैम. अनमोल नहीं बेटा, एक मिनट कुछ देर रुक जाए. अनुषे निसार प्रेजेंट. अक्सा प्रेजेंट मैम. अरीज मंजूर प्रेजेंट मैम. आसफा नूरीन प्रेजेंट मैम. अशर मंजूर प्रेजेंट मैम. आसिफा प्रेजेंट मैम. आयशा अशरफ प्रेजेंट मैम. आयशा नूर. Aisha Noor was here. Okay, fine. Binish. Excuse me, ma'am. Ma'am, Mahira Nasir class le rahi hai. Wo IPC mein baithi hai, to wahan pe mic nahi chalta. To uski please attendance laga dijiyega. Wo online hai. Okay. Danish. Present, ma'am. Iman Shehzadi. Present, ma'am. Faizan Ali. Present, ma'am. Fajar Amin. Present. Fatma Khan. Present, ma'am. Fiza Khan. Fiza Khan.
I saw her. Okay. Ghulam Nabi. Yes, I know. Okay, I have marked her. Okay. Ghulam Nabi. Hamna Babar. Present, ma'am. Hamna Nayyar. Present, ma'am. Ma'am, mera disconnect. Okay, okay. Hiba Asif. Hiba Asif. Huma Mumtaz. Present, ma'am. Komal Amin. Present, ma'am. Laiba Yusuf. Present, ma'am. Laiba Amjad. Present, ma'am. Linta. Present, ma'am. Maha. Present. Mahira. Maliha. Present, ma'am. Mariam. Mariam. Maimuna. Asjad Ali Pasha. Mohammed Hamza. Mohammed Hamza. Mohammed Hamza. Present, ma'am. Mohammed Kashif. Yes, ma'am. Muqaddas Bibi. Present, ma'am. Nida Hamid. Ma'am, Maryam Abdul Qadir present. Okay. Noor Fazal. Present, ma'am. Noorul Hasnain. Present. Rimsha. Present, ma'am. Sadia Sarwat. Present, ma'am. Sajal Khan. Sameen Sadia. Present, ma'am. Sara. Present, Savera Shah. Present, ma'am. Shah Subhan Rafi. Present, ma'am. Shajil Ahmed. Present, ma'am. Saida Maruf. Present, ma'am. Uzma Javed. Uzma Javed. Varda Ali. Present, ma'am. Zain Asif. Yes, ma'am. And Zimal Rubab. Present, ma'am. Okay, ma'am, fine. Thank you so much, class. Present thi. Okay, ma'am, yes, aapne Maryam Abdul Qadir meri attendance laga di thi. Yes, yes, I have marked all of you present, class. Okay, so ma'am, Usma Javed meeting now. Ma'am, meri attendance laga di thi. Okay, mera lecture laga gaya to maine abhi dobara join kiya hai. मुझे लग रहा है कि मैं फिश बाजार में आ गई हूँ लिटरली. ओके ओके फाइन क्लास. अभी शेयर द ये क्या हो रहा है उस्मा मैम. मेरी नेक्स्ट लाइन में तो मेरा मैंने दोबारा ज्वाइन किया. Okay, okay, fine. Okay, I will share the assignment topic with you. With the CR and the GR, they will share in the group, okay? So if you have any query, you can ask. Otherwise, I'll end the meeting. No questions, ma'am. Ma'am. Ji. Ma'am. Ji. Ji. Acha, Uzma. Okay, fine. I'm saying okay. Okay. बहुत शोर आ रहा है आपके बैकग्राउंड से उज्मा. ओके बेटा आप अपने आप को प्लीज स्टे ऑन म्यूट उज्मा प्लीज. इट्स अ रिक्वेस्ट. ओके क्लास. सो सी यू इन द नेक्स्ट लेक्चर. अल्लाह हाफिज़. अल्लाह हाफिज़ मैम.